हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टार क्लासेस में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं साउंड ऑफ लेटर ए। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ ए का साउंड क्या होता है। ए का साउंड होता है ए। ए। ओके फ्रेंड्स, लेटर ए का साउंड होता है ए। अब हम कुछ वर्ड्स देखते हैं, उनको बोलना सीखते हैं और उनका मीनिंग जानते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये है ए। इसको मैंने आपको बताया है कि लेटर ए का साउंड होता है ए। इसको हम ए नहीं कहेंगे, इसको हम ए कहेंगे। ये होता है इसका साउंड लेटर ए का। ए ट, एट, एट, एट। एट मीन्स पर, पर। ब, एट। बी का फोनिक साउंड होता है ब। ब और एट को जब हम ऐड करेंगे, प्लस कर देते हैं, तो बन जाता है बैट, बैट। ब एट, बैट, बैट। बैट का मीनिंग होता है चमगादड़ या फिर बल्ला। एम का साउंड होता है म एट, मैट। मैट मीन्स चटाई। म एट, म एट, मैट, चटाई। र, आर का साउंड होता है र एट, रैट। र एट, रैट, चूहा। स, एस का साउंड होता है स एट, सैट, सैट। सैट मीन्स हिंदी में होता है बैठा। एट, सैट, एट, सैट, बैठा। को, एट, कैट, को, एट, कैट। बिल्ली, को, एट, कैट। कैट का हिंदी मीनिंग होता है बिल्ली। ह, एच का फोनिक साउंड होता है ह, है। एच का साउंड होता है ह। ह एट, हैट। हैट मीन्स होता है टोपी। ह एट, हैट, टोपी। एफ का साउंड होता है एट, फैट। फ एट, फैट। फैट मीन्स मोटा या वसा। पी का साउंड होता है प एट, पैट। प एट, पैट। पैट मीन्स होता है थपथपाना। तो इधर जो ए हम यूज करेंगे, उसको हम ए नहीं बोलेंगे, उसको हम ए बोलेंगे। एट, बैट, मैट, रैट, सैट, कैट, हैट, फैट, पैट। ये होते हैं लेटर ए का साउंड, और इससे बनने वाले कुछ वर्ड मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर चैनल स्टार क्लासेस।